वेंटिलेटर के अलार्म्स के बारे में बात करते हैं। दो किस्म के अलार्म्स होते हैं। एक होता है आपका लो प्रेशर एंड द अदर वन इज़ हाई प्रेशर अलार्म। तो लो प्रेशर अलार्म तब आ रहा होता है जब एयर कहीं ना कहीं से लीक हो रही होती है। ठीक है, वेंटिलेटर जो एयर पुश कर रहा है वो कहीं ना कहीं से लीक हो रही है। तो उसकी तीन मेन रीजंस हो सकते हैं। या तो आपकी ईटी ट्यूब का जो कफ है, ठीक है, वो लूजन है, वो सही से अंदर आपने वो नहीं किया, इन्फ्लेट नहीं किया हुआ, तो वो सही से वहाँ पे लॉज नहीं है। दूसरा रीज़न क्या हो सकता है? दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि आपका ईटी ट्यूब इट सेल्फ इज़ डिसलॉज्ड, आपका ईटी ट्यूब ही डिसलॉज हो गया है। द थर्ड रीज़न कुड बी डिसकंटिन्यूएशन ऑफ द ट्यूबिंग या डिसकनेक्शन ऑफ द ट्यूबिंग। जो आपने ट्यूब्स एक दूसरे के साथ कनेक्ट किए हुए हैं, वहाँ पे किसी जगह पे लीक आ रहा है, ट्यूब एक दूसरे के साथ कनेक्ट ही नहीं है, तो उस किस्म का टाइडल वॉल्यूम या प्रेशर बन नहीं पाता। तो इसलिए वेंटिलेटर चीख चीख के कह रहा होता है कि भाई मसला है एंड लुक इट दिस। एंड जब भी ऐसा कोई मसला आ जाए तो हमने ये तीन चीज़ें कंसिडर करनी है कि अगर आपको लो प्रेशर का अलार्म मिल रहा होता है। द अदर अलार्म इज़ योर हाई प्रेशर अलार्म। ठीक है, तो हाई प्रेशर अलार्म इज़ के हवा का प्रेशर अंदर बढ़ रहा है। तो दिस मीन्स दैट देयर इज़ अ ब्लॉकेज देयर इन योर ट्यूबिंग्स। ठीक है, कहीं पर तो कुछ ब्लॉकेज हो रहा है, या तो ट्यूबिंग में है या तो आपके रिस्पिरेटरी सिस्टम में कहीं पे कोई ब्लॉकेज हो रही है। तो द मोस्ट लाइक सबसे पहले और सबसे कॉमन जो होता है, अगर पेशेंट जो है वो फाइट करता है, ठीक है, या थोड़ा सा अवेक होता है, द पेशेंट किंक्स द ईटी ट्यूब। तो वो जब किंक करता है तो वहाँ या बाइट मारता है तो वहाँ पे क्या हो जाती है, वो प्रेशर वहाँ पे बिल्डअप होने जाती है क्योंकि ऑब्स्ट्रक्शन आ जाती है। द अदर थिंग इज़ इट्स योर एक्सेसिव सिक्रीशंस। ठीक है, एक्सेसिव सिक्रीशन जब आती हैं तो वो सिक्रीशंस ट्यूब के अंदर ही क्लॉट बना सकती है, एक किस्म के वहाँ पे मतलब ऑब्स्ट्रक्शन बना सकती है। ठीक है, तीसरी चीज़ जो है, जो सबसे कॉमन है, सबसे कॉमन दूसरी नंबर पे अगर मेरे हिसाब से हो तो दैट इज़ कफिंग। पेशेंट अगर कफ कर रहा है। चौथी चीज़ ये है कि पेशेंट अगर फाइट कर रहा है, ठीक है, वेंटिलेटर के साथ फाइट कर रहे हैं, तो तब आपको हाई प्रेशर मिल सकता है। लेकिन दो ऐसे चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उनको हमें देखना चाहिए जिसमें हाई प्रेशर आपको मिलेगा अलार्म। द वन थिंग इज़ पल्मोनरी एडिमा। ठीक है, अगर लंग्स में पानी जमा हो रहा हो तो अंदर जाहिर सी बात है ऑब्स्ट्रक्शन है, द एल्वियोलाई इज़ ऑब्स्ट्रक्टेड देयर, पानी है, ठीक है, अंदर लंग्स में, तो वो आपको हाई प्रेशर क्या देगा, अलार्म देगा। एंड द अदर थिंग इज़ योर नीमोथेरैक्स। अगर लंग से एयर लीक हो रहा है आपकी प्लेवल कैविटी में, ठीक है, या लंग्स के आसपास जो है वो क्या जमा हो रहा है, एयर जमा हो रहा है, ठीक है, तो दैट इज़ पुशिंग प्रेशर। ठीक है, वो और प्रेशर डाल रहा है आपके लंग्स पे, और आपके लंग्स की कैपेसिटी ऑफ मतलब कम हो जाती है कि वो, मतलब अगर मैं आसान वर्ड्स में बोलूँ तो आपके लंग्स की कैपेसिटी एक किस्म की कम हो जाती है, तो वो जगह इतनी उतनी, तो प्रेशर